चलो कोई नहीं। देखिए मैंने भी आदित्य जी आपसे भी मेरी 2-3 बार बात हो चुकी, तो मैंने भी कभी ये नहीं कहा आपकी स्पीड अच्छी थी। और आप केवल, मैं बता रहा हूँ, जैसे कि पंकज जी और संदीप जी कंटिन्यू जुड़े हुए हैं सेशन में, बाकी सभी लोगों ने सेशन को बीच बीच में गैप दिया है, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। आपकी स्पीड बन गई, आप प्रैक्टिस करते रहो। पर ये चीज़ क्या होती कि मतलब सर आप जब से लाइव ले रहे हो पढ़ना होती हो, ये चीज़ अच्छा नहीं लगा बस मुझे आज। चलिए स्पीड आ गई। और देखिए बहुत से लोग हैं, खुशी जी हैं, मतलब अभी लगभग 1-1.5 महीने पहले ज्वाइन हुए थे, इनकी भी स्पीड नहीं आ रही थी, अभी 35+ ला रही है। राजकुमार जी इग्नोर दिस निगेटिव एलिमेंट्स, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब हिंदी की एक्सरसाइज 49 करनी थी, रोहित आपने 48 कर लिया है। हिंदी अच्छा 48 स्पीड आई है रोहित की, ओके। फर्स्ट टाइम हिंदी, चलिए बहुत ही अच्छा, तालियां हो जाए फिर फर्स्ट टाइम हिंदी रोहित के लिए। शिवम 45, बैक 28 एंड मनु क्रिएटिव 30। बहुत ही अच्छा मनु, कल आपकी स्पीड 30 की बिलो थी, आज 30 भी आई है। सी मैं आजकल 10 मिनट टाइपिंग की प्रैक्टिस कर रहा हूँ विद फुल बिग स्पेस अलाउड फॉर KBS GSA। बहुत ही अच्छा सीवेन, कोई दिक्कत नहीं। और मैं किसी चीज़ से डरता भी नहीं। सीवेन जी ने एक बात मतलब वो इन्होंने बोला था और इन्होंने सही जानकारी दी थी। मैंने उस टाइम बोल दिया था कि मतलब कुछ बोल दिया था चाचा के रिलेटेड इन्होंने बोला, और वो चीज़ मेरे मुंह से निकल भी गई वीडियो, क्योंकि मैंने भी देखा था। मैंने कहा आप लोग बस टाइपिंग पे ध्यान दीजिए, तो मैंने इवन आप लोग को ही पता है कि सीवेन जी से भी सॉरी बोल दिया था, और फिर से सॉरी बोल देता हूँ अगर सीवेन जी ने ना सुना हो। जिस चीज़ को मतलब जो चीज़ जिसको नहीं पसंद है, गलती मेरी थी, मैंने एक्सेप्ट कर ली कि हाँ सीवेन जी की जानकारी उस टाइम सही थी, एक्सेप्ट कर लिया। लेट हो गए कोई बात नहीं, अभी फ्रस्ट्रेशन निकल रहा है मेरा। आलोक जी, रेखा जी की 4493 एक्यूरेसी, ओके। इसमें कोडिंग ही बता दिया करिए, आप लोग कोडिंग लिख दिया करिए, कोडिंग के कितने वर्ड मिले थे। गिरीश 43, बहुत अच्छे गिरीश। एक गिरीश जी हैं जो हमेशा 35 के आसपास रहते थे, 37 38 के बिलो रहते थे 40 के, अब कंटिन्यू 40 आ रहे हैं। भाई जिसको आना है आओ, स्पीड बढ़ रही है। अंकित जी डरते थे, 40+ हमेशा ला रहे हैं। दिव्यांशु 45, ये हिंदी की अगर आई तो दिव्यांशु ने बैक फर्स्ट टाइम 45+, बहुत ही अच्छा दिव्यांशु। 29 आती थी इनकी स्पीड, सभी की याद है यार मेरे को स्पीड। मोहित सिंह बाटी 45 59, बैक ज़्यादा हो गए। निगेटिव मोटिवेशन देकर चले जाते हैं कुछ लोग, इग्नोर सर। राजकुमार जी 64 हिंदी में आई है। राजकुमार जी 99 कंफर्म करिएगा, हाईएस्ट है सबकी, गजब कर दिया आप लोगों ने तो। 49 में 65, गजब भाई, इंग्लिश के बराबर हिंदी की स्पीड कृष्णा जी और राजकुमार जी ने गजब कर दिया। 49 संदीप जी 100%, 50 एक्सपेक्ट कर रहा था, चलिए बढ़िया। तब भी वी आर फैमिली भैया, तो इसको छोड़ नहीं सकते। अरुण जी 49, अरुण जी आप हिंदी की 49 को रिपीट कर लीजिए प्लीज़। आप आगे एक्सरसाइज मत करिएगा, रिपीट करिएगा, फिर एक्सरसाइज का बताइए कितनी आई। बहुत आराम से करा, बहुत ईजी चैप्टर था सर। बिल्कुल आपकी स्पीड भी गजब की आई इस बार कृष्णा जी। स्पीड 44 100%, बहुत ही अच्छा सत्या जी इस बार। ये 100% वाली बहुत सी अच्छी चीज़ है। सेशन देख रहा है, लाइक कर दिया, सभी कर दो, बिल्कुल। थैंक यू नवीन जी। मैं खुद बोल जाता हूँ कि लाइक भी होना है सेशन, और नवीन जी ध्यान दिला देते हैं। वैसे सर ऐसे लोगों को भगवान ही भेजते हैं ये देखने के लिए कि आप उससे देख के डिमोटिवेट हो जाते हो या इग्नोर करके ग्रेट हाई पे पहुँच जाते हो। बिल्कुल ये भी बात आपने सही कही है। कोई बात नहीं शिवेन जी, इसके लिए देखिए 1000 बार मैं सॉरी बोल सकता हूँ, जो चीज़ गलत थी मैं सबके सामने एक्सेप्ट कर लेता हूँ, और ये शायद 5वीं 6ठी बार मैंने बोला होगा आपको सॉरी। संदीप जी कोडिंग नहीं थे, अच्छा कोडिंग तो नहीं थी, अच्छा ठीक है। स्वाति 36, स्वाति जी बहुत दिन में आई हैं सर, ऐसे लोग फ्रस्ट्रेशन निकाल रहे हैं, वो आपके सीरियस सब्सक्राइबर हैं भी नहीं, इग्नोर देम, हम सब हैं शुभ चिंतक शुद्ध सब्सक्राइबर शुद्ध टाटा साल्ट। चलिए ठीक है। प्रखर 43 97, बहुत ही अच्छा प्रखर। एक प्रखर और एक सुयस, दोनों अपना आपस में देखो मतलब कहाँ से, एक सोनभद्र से और एक कहाँ, एक का भूल ही गया, शायद कन्नौज से हैं। देखो कहाँ से कहाँ जुड़ गए और आपस में भाई जैसे हैं। जब कोई अच्छा काम के लिए चलता है तो बिल्कुल। एक्सरसाइज 47 स्टार्ट करिए। जब कोई अच्छा काम करने का अभियान चलाता है तो टैग टांग खींचने जरूर आते हैं, इग्नोर करो, आप बहुत आगे तक जाना है सर। बिल्कुल सर, मैं बीच में एग्ज़ाम की तैयारी में लग गया था, मेरी स्पीड थोड़ी कम हुई। एक्चुअली देखिए आप लोग जो भी बीच में गए उससे ये नहीं, मैं ये नहीं कहता कि आप आओगे तो ये स्पीड बढ़ेगी, ये चीज़ मैं हमेशा कहता हूँ। मैंने कभी भी किसी